अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप ज़्यादा खैरियत से होंगे। रूहानी शिफा खाना में फिर एक मरतबा आप लोगों का मोस्ट वेलकम है, तहे दिल से इस्तकबाल है। और जो लोग चैनल पे आज नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब करके ज्वाइन कर लें ताकि नई मालूमात उन तक आसानी से पहुंचती रहे। आज का टॉपिक हम लेकर आए हैं खांसी के ताल्लुक से कि खांसी क्या है, खांसी के कारण, खांसी के लक्षण, खांसी में खाने पीने की परहेज़ और क्या सावधानी बरतनी चाहिए, और फिर इसका होममेड यानी घरेलू इलाज क्या है, इस ताल्लुक से हम बात करेंगे। तो बगैर वक्त को ज़ाया किए हम आज का टॉपिक शुरू करते हैं। खांसी का संबंध फेफड़ों तथा शरीर के उन अंगों से होता है जो सांस लेने में फेफड़ों को सहायता प्रदान करता है। खांसी का रोग किसी भी मौसम में हो सकता है, लेकिन ये विशेष रूप से सर्दी के मौसम में होता है। एलोपैथी चिकित्सा विशेषज्ञों के अनुसार खांसी की उत्पत्ति विशेष प्रकार के जीवाणुओं से होती है। यदि खांसी की चिकित्सा कराने में देर की जाए तो खांसी टीबी में भी तब्दील हो सकती है। खांसी के कारण जो है वो भी जानना ज़रूरी है। खांसी वात, पित्त और कफ बिगड़ने के कारण होती है, या श्वास नली की सूजन में धूल धुआं जाना, जल्दी जल्दी खाने के कारण खाने पीने की वस्तुएं अन्न नली में जाने के बजाय श्वास नली में चले जाना, मल मूत्र या छींक आदि के वेग को रोकना, खट्टी कशैली तीव्र वस्तुओं का अधिक इस्तेमाल करना, अधिक परिश्रम करना, ऋतु परिवर्तन यानी मौसम में तब्दीली होना, दूषित हवा, तेज वस्तुओं को सूंघना, फेफड़ों पर गर्मी और सर्दी का प्रभाव अथवा घाव व फुंसी होना आदि खांसी का मुख्य कारण हो सकता है। गले में रहने वाली उदाय वायु जब ऊपर की ओर विपरीत दिशा में जाती है तो प्राणवायु कफ में मिलकर हृदय में जमे हुए कफ को कंठ में ले आती है, जिसके फलस्वरूप खांसी का जन्म होता है। या घी तेल से बने खाद्य पदार्थों के सेवन के तुरंत बाद पानी पी लेने से खांसी की उत्पत्ति होती है। छोटे बच्चे स्कूल के आसपास अक्सर मिलने वाले चूरन, चाट, चटनी और खट्टी मीठी दूषित चीज़ों का इस्तेमाल करते हैं, जिससे खांसी रोग हो जाता है। मूंगफली, अखरोट, बादाम, चिलगोजे व पिस्ता आदि खाने के तुरंत बाद पानी पीने से भी खांसी शुरू हो जाती है। ठंडे मौसम में ठंडी वायु के प्रकोप व ठंडी वस्तुओं के इस्तेमाल से खांसी पैदा हो जाती है। क्षय रोग यानी टीबी व सांस के रोग में अस्थमा में भी खांसी उत्पन्न होती है। सर्दी के मौसम में कोल्ड ड्रिंक पीने से खांसी होती है। ठंडे वातावरण में अधिक घूमने फिरने, फर्श पर नंगे पांव चलने या बारिश में भीग जाने, गीले कपड़े पहनने के कारण भी सर्दी जुकाम के साथ खांसी उत्पन्न होती है। टीबी के रोगी को देर तक खांसने के बाद थोड़ा सा बलगम निकलने पर आराम मिलता है। आंतरिक ज्वार यानी टाइफाइड, खसरा, इन्फ्लुएंजा, निमोनिया, ब्रोंकाइटिस यानी श्वसन नली की सूजन, प्लूरिसी आदि रोगों में भी खांसी उत्पन्न होती है। खांसी एक ऐसा रोग है जो विभिन्न रोगों के लक्षणों के रूप में उत्पन्न होता है, जैसे बुखार या टीबी के साथ खांसी आना। खांसी के रोग में रोगी को बहुत पीड़ा होती है, तकलीफ होती है, और खांसी उठने पर खांसते खांसते रोगी के गले व पेट में दर्द भी होने लगता है। खांसी के कारण रोगी रात को नहीं सो पाता, और पूरी नींद नहीं सो पाने से रोगी का स्वभाव चिड़चिड़ा हो जाता है। खांसी होने से पहले मुंह व गले में कांटे जैसा महसूस होता है, गले में खुजली होती है तथा किसी वस्तु को निगलने समय गले में दर्द होता है। खांसी में रोगी को बार बार खांसना पड़ता है। सूखी खांसी में खांसते खांसते मुंह लाल हो जाता है, लेकिन कफ वाली खांसी में खांसने के बाद कफ निकलता है। बलगम सफ़ेद, पीला, काला किसी भी रंग का हो सकता है। इसके भी कई प्रकार होते हैं खांसी के। इसमें सूखी खांसी भी होती है, बलगम वाली भी खांसी होती है। खांसी में खासकर खाने पीने में अगर परहेज़ किया जाए तो इससे जल्दी छुटकारा मिल जाता है। खांसी में पसीना आना अच्छा होता है। नियम से एक ही बार भोजन करना, जौ की रोटी या गेहूं की रोटी, पुराने चावल का भात, मूंग और कुल्थी की दाल, बिना छिलके की उड़द की दाल, परवल, तरोई, टिंडा, बैगन, सहजन, बथुआ, मूली, खरबूजा, गाय या बकरी का दूध, प्याज, लहसुन, पुराना घी, मलाई, शहद, काला नमक, सफ़ेद जीरा, काली मिर्च, अदरक, छोटी इलायची गर्म करके साफ पानी का इस्तेमाल खांसी के रोगियों के लिए बहुत लाभकारी होता है। और जिन चीज़ों से बचने की ज़रूरत होती है उसमें आग के सामने रहना, धुएं में रहना, धूप में चलना, दस्त रोग, कब्ज़, सीने में जलन पैदा करने वाली वस्तुओं का इस्तेमाल करना, बाजरा या चना आदि रूखे अन्न खाना, विरुद्ध भोजन करना, मछली खाना, मल मूत्र आदि के वेग को रोकना, रात को जागना या ज़्यादा व्यायाम करना, अधिक परिश्रम करना, फल या घी खाकर
पानी पीना, या अरबी, आलू, लाल मिर्च, कंद, सरसों, टमाटर, मूली, गाजर, पालक, शलजम, लौकी, गोभी, साग का इस्तेमाल खांसी में और जो है इजाफा कर देता है। तो खांसी आती हो तो इन चीज़ों का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। खांसी के रोगी को प्रतिदिन भोजन करने के 1 घंटे बाद पानी पीने की आदत डालनी चाहिए। इससे खांसी से बचाव के साथ पाचन शक्ति मजबूत होती है। खांसी का वेग रोकना नहीं चाहिए। अगर खांसी आ रही है तो उसको रोकना नहीं चाहिए, क्योंकि इससे विभिन्न रोग हो सकते हैं। दमा का रोग, हृदय रोग, हिचकी या आँखों की परेशानी, आँखों के रोग इस तरह हो सकते हैं। अब कुछ घरेलू उपचार होममेड हम बता रहे हैं, कुछ नुस्खे घरेलू, जिससे खांसी में काफ़ी आराम मिलेगा और खांसी ख़त्म भी हो जाएगी। खांसी शुरू हो तो फ़ौरन एलोपैथिक दवाओं का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए, बल्कि जो है कुछ घरेलू नुस्खे इस्तेमाल में लाने चाहिए, जिससे बड़ा ही फ़ायदा मिलता है। एक बहेड़े का छिलका या छिले हुए अदरक का टुकड़ा रात को सोते समय मुंह में रखकर चूसने से गले में फंसे बलगम निकल जाता है और सूखी खांसी दूर होती है। बहेड़ा जो है वो तंबोली या पंसारी की दुकान से मिल जाता है, वहाँ से ले सकते हैं। या बहेड़े का चूर्ण 3 से 6 ग्राम की मात्रा में सुबह शाम गुड़ के साथ खाने से खांसी के रोग में बहुत लाभ मिलता है। बहेड़ा वो आप पंसारी की दुकान से ले सकते हैं। या 200 ग्राम बहेड़े की छाल, 250 ग्राम बहेड़े की छाल ले लें, 15 ग्राम नौसादर भुना हुआ और 10 ग्राम गेरू को पीस कर रख ले। ये 3 ग्राम चूर्ण शहद में मिलाकर सुबह शाम खाने से भी सांस की परेशानी और खांसी जो आ रही है उससे आराम मिलेगा। इसके अलावा काली मिर्च और मिश्री, खड़ी शक्कर जिसको कहते हैं, समान मात्रा में बराबर मिकदार में लेकर पीस के पाउडर बना के रख ले। ये पाउडर आधी चम्मच की मात्रा में रोज़ाना 3 बार इस्तेमाल करने से खांसी ठीक होती है और बंद गला खुल जाता है। इसके अलावा 1 चम्मच शहद में आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर मिलाकर चाटने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। या काली मिर्च का पाउडर डालकर उबला हुआ दूध पीने से खांसी में आराम मिलता है। लगभग 5 काली मिर्च और 1/4 ग्राम सौंठ को पीसकर 1 चम्मच शहद में मिलाकर सुबह शाम चाटने से कफ वाली खांसी ठीक होती है। इसके अलावा काली मिर्च को शहद और घी के साथ सुबह शाम इस्तेमाल करने से भी खांसी ठीक होती है। लगभग 4 से 5 काली मिर्च ले लें, 1 चम्मच अदरक का गूदा यानी अदरक का पेस्ट, 4-5 तुलसी के पत्ते और 2 लौंग, ये सब सामान लेकर 1 कप पानी में उबालकर काढ़ा बना लें। और अगर जायका इसको मीठा रखना है तो खड़ी शक्कर इसमें मिला लें यानी मिश्री। ये काढ़ा जो है सुबह शाम इस्तेमाल करने से खांसी ख़त्म होती है। पिसी हुई काली मिर्च को देसी घी में मिलाकर खाने से सूखी खांसी में काफ़ी फ़ायदा मिलता है। काली मिर्च और मुलेठी को एक साथ पीस लें, इसमें गुड़ मिलाकर मटर के बराबर गोलियां बना लें। ये 2-2 गोली सुबह शाम खाने से काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। कभी कभी खांसी आने से रोगी को जो पीड़ित होता है, गले व सीने में घबराहट होती है, उसके लिए करना ये कि गर्म पानी में हल्दी और नमक मिलाकर पीना चाहिए। हल्दी का छोटा टुकड़ा मुंह में डालकर चूसते रहने से भी काफ़ी आराम मिलता है। बच्चों को भी इसकी शिकायत हो जाती है। जब ये मौसम तब्दील होता है, क्लाइमेट चेंज होता है, तो बड़े बूढ़े बच्चे सब इसके शिकार हो जाते हैं। बच्चों के लिए कि 5 ग्राम शहद में लहसुन का 2-3 बूंद मिलाकर, यानी लहसुन के रस का 2-3 बूंद मिलाकर बच्चे को चिटाने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। या थोड़ी सी फिटकरी को तवे पर भूनकर 1 चुटकी फिटकरी को शहद के साथ दिन में 3 बार चटाने से खांसी में काफ़ी आराम मिलता है। या इसके अलावा 1 चम्मच शहद में आंवले का पाउडर, आंवले का चूर्ण मिलाकर चाटने से खांसी दूर होती है। इसके अलावा 2 चम्मच सौंफ और 2 चम्मच अजवाइन को 500 मिलीलीटर पानी में उबालें। इसमें 2 चम्मच शहद मिलाकर हर घंटे में 3 चम्मच इसमें से रोगी को पिलाने से खांसी में काफ़ी फ़ायदा मिलेगा। या इसके अलावा सूखी खांसी में सौंफ मुंह में रखकर चबाते रहने से खांसी दूर होती है। ये खांसी के ताल्लुक से जो है कुछ होममेड यानी घरेलू नुस्खों का मैंने जिक्र किया है, तो इसको इस्तेमाल करके काफ़ी हद तक खांसी को ख़त्म किया जा सकता है और इसमें आराम हासिल हो सकता है। तो
तो फ़ौरन एलोपैथिक दवाओं का इस्तेमाल करने से बेहतर है कि आप घर में ही मौजूद चीज़ों का इस्तेमाल करें और उससे खांसी में फ़ायदा हासिल करें, और ये ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक शेयर भी करें ताकि मौसम आजकल तब्दील हो रहा है, लोग इसके शिकार हैं, तो इससे वो फ़ायदा हासिल करें। और अपने कमेंट से भी हमें नवाजते रहें, अपनी राय से भी, और कुछ कमी बेशी हो तो उस ताल्लुक़ से भी तंबीह करते रहें, हमें बताते रहें, ताकि और बेहतर मज़ीद मालूमात आप तक हम पेश करते रहें। तो आज के लिए समझता हूँ इतना ही काफ़ी है। मिलेंगे फिर किसी दूसरे वीडियो में किसी दूसरे टॉपिक को लेकर। तब तक अपनी और अपनों की सेहत का ख़ास ख्याल रखें। बहुत बहुत शुक्रिया। जज़ाकल्लाह।